الكريم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع، يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا، فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. صدق الله العظيم. إن عذاب ربك لواقع، بلا شبہ تیرے رب کا عذاب واقع ہو کر رہے گا. ما له من دافع، پھر اس عذاب کو کوئی نہیں ہٹا سکے گا، اس عذاب کو روکنے والا کوئی نہیں ہوگا. یوم تمور السماء مورا، یہ اس دن ہوگا جس دن آسمان تھر تھرائے گا، کانپے گا. وتسیر الجبال سیرا، اور پہاڑ اپنی جگہ سے ہلنے اور چلنے لگے. فویل یومئذ للمکذبین، تو اس دن جھٹلانے والوں کے لیے ہلاکت اور تباہی ہے. الذين هم في خوض يلعبون، وہ لوگ جو اپنے بےہودہ خیالات میں کھیل کود میں مصروف و منہمک ہیں. یہ سورہ والطور کی ساتویں آٹھویں نویں دسویں گیارہویں اور بارہویں چھوٹی چھوٹی آیات مقدسات ہیں، اور سورہ والطور کا آج دوسرا درس یا سبق ہے. اس سے قبل کی چھوٹی چھوٹی آیات مقدسات میں اللہ کریم نے اپنی قدرت کی پانچ بڑی بڑی چیزوں کی قسمیں کھا کر اس بات کی خبر دی کہ جو اللہ کو، آخرت کو، قیامت کو جھٹلانے نہ ماننے اور پیغمبروں کی مخالفت کرنے والے ہیں، ان پر عذاب ضرور بھی ضرور واقع ہو کر رہے گا. اور یہ عذاب دو طرح کا ہے. ایک تو عذاب دنیا میں کفار کو ملے گا، اپنے کیے کی سزا دنیا میں بھی وہ بھگتیں گے. اور یہاں جس عذاب کا تذکرہ ہے وہ قیامت کے دن آخرت کے عذاب کا تذکرہ ہے، کہ بلا شبہ تیرے رب کا عذاب کافروں پر، جھٹلانے والوں پر، منکرین پر واقع ہو کر رہے گا. پھر اس عذاب کو کوئی روکنے والا، کوئی ٹالنے والا، یہاں تک کہ اس عذاب سے بچنے والا کوئی نہیں ہوگا. قرآن کریم میں ہم نے سابقہ اقوام کے تباہ ہونے اور برباد ہونے کے کئی واقعات پڑھے ہیں، یہاں تک کہ جس قوم کے جن جن افراد پر اللہ کا عذاب واقع ہونا تھا ان میں سے کوئی نہیں بچ سکا. یہاں تک کہ جب لوط علیہ السلام کی قوم پر عذاب نازل ہوا تو روایات میں لکھا ہے کہ اس قوم کا ایک فرد حجاز مقدس میں تھا، حرم شریف میں تھا اس وقت جب عذاب نازل ہوا. اس کی قسمت کا پتھر جو لکھا ہوا تھا وہ حجاز مقدس کی فضاؤں میں گھومتا رہا، اس کا منتظر رہا. جیسے ہی وہ حرم شریف سے باہر نکلا تو اس پر وہ پتھرا ہوا اور وہ وہیں پر ہلاک ہو گیا. اور قوم عاد پر جب اللہ نے عذاب مسلط کیا تو جو جہاں تھا وہیں پر اس کا عذاب پہنچا. یعنی گویا کہ جتنی بھی آپ قوموں کے تذکرے پڑھیں گے
कि उन सब को जो कौम से अलग कहीं भी था तो वो भी अजाब से बच नहीं सका। और लूत अलैहिस्सलाम के वाक़े में ये भी तफसील वाक़ा मिलता है कि लूत अलैहिस्सलाम की बीवी जो आपके साथ चली थी, अजाब के मकाम से हट चुकी थी, तो चूंकि वो भी मुनकरीन के साथ थी, उस पर भी अजाब नाजिल होना था, तो रास्ते में अल्लाह ने उसके साथ ऐसा सलूक किया कि उसने पीछे मुड़कर देखा तो बस वहीं की वहीं वो रह गई, उस पर अजाब नाजिल हो गया वहीं पर। तो गौर फरमाओ, दुनिया में अल्लाह के अजाब और पकड़ से बावजूद बचने की गुंजाइश होने की कोई नहीं बच सकता, तो क़यामत के दिन अल्लाह के अजाब से बताओ कोई बच सकता? इन नासमझ इंसानों को समझाने और बावर करवाने के लिए अल्लाह ने अपनी कुदरत की 5 अजीम तख्लीकात की कस्में खाकर इस बात की खबर दी कि इन अज़ाब रब्बिका लवाक़िअ, तेरे रब का अजाब हर हाल में वाक़ होकर रहेगा, और जितने उस अजाब के मुस्तहिक और हकदार हैं उनमें से कोई भी नहीं बच सकेगा। मा लहू मिन दाफ़िअ, आज तो दुनिया में बड़ी बड़ी बातें करने वाले हैं यहूद व नसारा और मुशरिकीन भी यही कहते थे, और गुज़िश्ता अक़वाम वाले भी वही कहते थे कि हम बड़ी पावर वाले हैं, बड़े ज़ोर वाले हैं, माल वाले हैं, अफरादी क़ुव्वत हमारे पास वाफ़ी मकदार में मौजूद है, हम यूं बच जाएंगे। और आद और समूद वालों को अपने बड़े ऊँचे ऊँचे कदमों और अपनी ताकत का घमंड था कि हम इतने ताकत वाले हैं, इतने ज़ोर वाले हैं, हमारा कौन मुकाबला कर सकता है। और इसी तरह फिरौन वाले और दीगर जालिम और जाबिर अकवाम, कौम जब्बारीन, वो इतनी बड़ी बड़ी ताकतों वाले थे, बड़े बड़े कदों वाले, लंबी लंबी उम्रों वाले, वो किसी को कुछ नहीं समझते थे। तो अल्लाह ताला का जब अजाब दुनिया में वाक़ हुआ, वो भी अल्लाह अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अजाब की एक मुख्तसर सी झलक होती है, एक शक्ल होती है, उस पर बस्तियों की बस्तियाँ सफ़ा हस्ती से मिट गई, और वो बड़े बड़े लंबे लंबे कदों वाले, अल्लाह ने ज़रा सी हवा चलाई तो पटख पटख के हवा ने उसका कचूमर निकाल दिया, जो घरों के अंदर, मजबूत घरों के अंदर, शानदार घरों के अंदर घुसे, दरवाजे बंद किए, वहाँ पे भी उन सुराखों से हवा पहुँची और दीवारों के साथ, छतों के साथ और फर्श के साथ मार मार के उनका कचूमर निकाल दिया। तो दुनिया आखिरत में अल्लाह के अजाब से मा लहू मिन दाफ़िअ, बचने की कोई शक्ल सूरत नहीं है। और ये अजाब कब वाक़ होगा? फरमाया यौम तमूरु समाउ मौरा इज़ समाउ शक्क़त, आसमान थर थराएगा, कांपेगा, अपनी जगह से हिलेगा, और इज़ समाउ शक्क़त, आसमान फट जाएगा, ज़मीन व आसमान का निज़ाम दरहम बरहम हो जाएगा, हर चीज़ फना हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, वो तस्वीर व जीबाल व सैरा, पहाड़ खाकस्तर हो जाएंगे, अपनी जगह से चलेंगे, और यहाँ तक कि वह सकून जीबाल कल रहनल मनफूश, जब धुनने वाला रुई को धुनता है तो आप देखते हैं उसके रुई के जो गाल हैं, उसके जो कतरे हैं, आपके सामने कैसे उड़ते हुए नजर आते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया धुनी हुई रंगीन ऊन की तरह, रुई की तरह ये पहाड़ उड़ते हुए नजर आएंगे, उड़ेंगे, हर चीज़ फना हो जाएगी, कोई चीज़ बाकी नहीं रहेगी क़यामत के दिन। तो उस दिन कुफार के साथ जो सलूक होगा अल्लाह की पनाह, नाफरमानों के साथ जो सलूक होगा, अल्लाह रसूल को, अल्लाह की किताबों को, अल्लाह के पैगंबरों को, क़यामत को झुठलाने वालों के साथ जो असर होगा उसका बंदा तसव्वुर नहीं कर सकता। फ़वाइलु यौमइज़िन लिल्मुकज़्ज़िबीन, जब यह अज़ाब वाक़े होगा और कायनात का निज़ाम दरहम बरहम होगा,
तो उस दिन हलाकत और तबाही और बर्बादी है झुठलाने वालों के लिए। अल्लदीना हुम फी खौज़ यलअबून, वो अपने गलत गुमान और ख्याल में, बेहुदगी में, खेल कूद में मसरूफ है। अल्लाह ने दुनिया की जो ज़िंदगी दी है ये बेहुदा कामों में गुजारने के लिए थोड़ी है, ये खेल कूद में मसरूफ होने के लिए थोड़ी है। आप गौर करें, गैर मुस्लिमों को, कुफार को देखते हुए मुसलमान कहलाने वालों की क्या हैसियत और क्या किस लेवल पे चल रहे हैं ये। यहाँ मेहनत और मशक्क़त करने वाले, हलाल कमाने वालों का नातिका बंद है, उनके लिए ज़िंदगी गुजारना मुश्किल है। सुनकर अकल दंग रह जाती, ये खेल कूद करने वालों को 30-30 और 40-40 लाख तनख्वाहें दी जा रही। ये जितने भी वो किसी भी किस्म के खिलाड़ी हों, फुटबॉल के हों, हॉकी के हों और क्रिकेट की, तो क्या ही बात है, 30-30 लाख रुपए, 40-40 लाख रुपए इन खिलाड़ियों की तनख्वाहें हैं। पता आप लोगों को वो कौन से कारनामे अंजाम देते हैं? अल्लाह ने यही फरमाया, अल्लज़ीना हुम फी खौज़ यलअबून, ये तो बेहुदा खेल कूद में मसरूफ है। अल्लाह ने बेहुदा खेल कूद के लिए कायनात का निज़ाम बनाया। इससे पिछली सूरत की आखिर में आयत मुबारक हमने पढ़ी सुनी, वमा खलक़्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, लियअबुदून ताकीद के साथ, फ़कत अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया। तो खेल कूद का वक्त ही कब है इंसान के पास? इबादत से फुर्सत ही कब है इंसान को? और जैसे कल की गुफ्तगू में ये बात गुजरी कि अल्लाह ने तो इंसान को अपनी पहचान के लिए, अपने तारुफ के लिए और दीन के फैलाने के लिए और तबलीग दीन के लिए और दीन के रास्ते में आने वाली रुकावटों को दूर करने के लिए जिहाद के ज़रिए से, और उससे फुर्सत मिले तो इबादत के लिए, इससे फुर्सत मिले तो मखलूक़ात की, बिलखसूस इंसानों की खिदमत के लिए अल्लाह ने पैदा फरमाया। खेल कूद का इसके पास वक्त ही कब है? इतनी महदूद सी, मुख्तसर सी ज़िंदगी है, कब किसकी मौत आ जाए कोई पता नहीं। इसलिए तो जो सही फिल वाक़ इंसान है उनके पास तो अल्लाह की इबादत और अल्लाह की लगाई हुई जिम्मेदारियों से लम्हा भर फुर्सत ही नहीं है। खेल कूद का इसके पास वक्त कब है? तो ऐसे लोगों के लिए अल्लाह का अज़ाब वाक़ होकर रहेगा, और जब वो अल्लाह का अज़ाब वाक़ होगा तो उनसे अल्लाह पूछेंगे कि बताओ ये आज वही दिन है जिसको तुम झुठला रहे थे, इस अज़ाब को तुम अपनी आँखों से देख रहे हो या तुम्हारी आंखें बंद हैं, तुम होश में हो या नहीं हो? अब तो वो कसमें खाएंगे, वो कहेंगे हम देख रहे हैं, हमने तो शिर्क नहीं किया था। एक मरतबा वो इनकार करेंगे, हमने तो शिर्क नहीं किया, हमने नाफरमानी नहीं की। जब उनके सामने सारे गवाह आ जाएंगे तो फिर लाजवाब होंगे, फिर चीखेंगे, चिल्लाएंगे, मिन्नतें करेंगे, फिर क्या उसका नतीजा निकलेगा? लाखों साल वो भोंकते और चीखते रहेंगे, उनकी सुनवाई कोई नहीं होगी। फिर अगर कोई फरिश्ता आकर जवाब देगा तो वो भी लान तान करेगा, बदबख्त तूने दुनिया की ज़िंदगी अल्लाह ने इसीलिए दी थी यहाँ से, इस अज़ाब से बचने के लिए, इसको तो तूने झुठलाया, पैगंबरों की सच्ची खबरों को माना नहीं तूने, अब तू यहीं पड़ा रहेगा और यहाँ इतनी देर तक पड़ा रहेगा कि तेरे रहम व गुमान से भी बाहर है, तस्वुर से भी बाहर है। कभी ना ख़त्म होने वाली ज़िंदगी हमेशा हमेशा जहन्नम के अज़ाब और सज़ा को भुगतता रहेगा। इसलिए भाइयों दोस्तों, दुनिया आखिर में अल्लाह के अज़ाब से बचने की सिर्फ यही एक ही सबील है कि अल्लाह रसूल की नाफरमानी से बचा जाए, अल्लाह रसूल के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी जाए, दीन को सीखने और फैलाने की कोशिश की जाए, अल्लाह के दीन के लिए अल्लाह के रास्ते में जान माल वक्त की कुर्बानी दी जाए। अल्लाह करीम समझने अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह।